Hello everybody, welcome to Vani Academy. So today we are going to start our part 2 of the topic Agrarian Society and the Mughal Empire. So Vani ma'am has started her foundation course on Indian Polity on an academy platform. So if you want to take plus subscription, you can put her referral code, that is her name Vani Mehra. By this you will get 10% discount on your subscription, as well as you will get a personal mentorship throughout your preparation. For more information, you can see the description box given below. So our next topic is land revenue system. So revenue from the land was the economic mainstay of the Mughal Empire. Unka jo main source tha, wo revenue tha Mughal Empire ka, economic source. It was vital for the state. It created to create an administrative apparatus to ensure control over the agriculture production. And it was vital for the state because it has the fixed revenue, and they used to collect revenue across the expanding empire. So this apparatus included the office, that is Daftar of a Diwan, who was responsible for the supervising the fiscal system of empire. Before fixing revenues, Mughal state tried to acquire specific info about the agricultural land of the empire and what these land produced. So a survey was created to know about the information about agricultural land, as well as what does those land produce. So land revenues arrangement consists of two stages. There were two stages. First, the assessment of the land. Second, the actual collection. What must be the actual collection of that particular land? So jama was the amount assessed and hasil was the amount collected. Cultivator could pay both in cash and kind. So while fixing the revenues, the attempt of the state was to maximize its claim. Okay, both cultivated and cultivable land were measured in each provinces. So in each provinces, certain types of surveys were performed to know the about the cultivated land, about the assessment, about what much, how much revenue must be collected from that place. Okay, effort to measure land continued under the subsequent emperors, and even the forest covered huge areas of the subcontinent but remained unmeasured. The forest also covered the huge area, but it remained unmeasured. The classification of land under Akbar was done in four bases, such as polaj, means annually cultivated land for each crop in succession and is never allowed to lie fallow, and parauti, means land left out cultivation for a time, that is that it may recover its strength. Third is chakcha, land left fallow for 3 or 4 years, and banjar to aap jante hain, uncultivated land for approximately 5 years. Ab yahan pe hum dekh sakte hain Mughal Empire kahan kahan tak phaila tha, kahan tak Akbar ka reign tha, uske ye Aurangzeb ke reign mein ye sab, aur ye Babar aur Humayun ke time ke jo reign the unke sab ki yahan pe information di hui hai. So we will read about the mansabdari system. The Mughal administrative system had its apex a military cum bureaucratic apparatus mansabdari. It is a military cum bureaucratic apparatus mansabdari, which was responsible for looking after the civil and military affairs of the state. Some mansabdars were paid in cash, nakdi means cash mein pay kiya jata tha kuch mansabdars ko, while the majority of them were paid through assignment of revenues, jagirs, aur kuch logon ko jagir milti thi, kuch ko nakdi milti thi as mansabdaron ko, aur kuch ko jagir milti thi, land milti thi, kuch revenue milte the wahan ke. In different region of the empire, they were transferred periodically, unko transfer bhi kiya jata tha periodically. अब पढ़ते हैं द फ्लो ऑफ सिल्वर, सिल्वर का कैसे फ्लो बना पूरे सब कॉन्टिनेंट थ्रू मुगल एम्पायर में. तो एम्पायर इन एशिया दैट कंसोलिडेटेड पावर ऑफ रिसोर्सेज एंड रिसोर्सेज ड्यूरिंग 1617 वर, कुछ ऐसे एम्पायर्स थे एशिया में जो पावर, मतलब उनके रिसोर्सेज दैट कंसोलिडेटेड पावर एंड रिसोर्सेज ड्यूरिंग 17th and 16th century. तो उनमें से एक थे द मिंग जो चाइना के थे, साफाविद ईरान, ओटोमन एम्पायर तो बहुत फेमस है टर्की. ओके, so political stability achieved by all these empires helped create vibrant networks of overland trade from China to Mediterranean Sea. यहाँ trading की बात की है, कहाँ से कहाँ तक का network जो था इनका trade, ये help करते थे empire इन सब में trading वगैरह में, आपस में एक दूसरे को बहुत अच्छा connection बना हुआ था. so voyages and discoveries resulted in massive expansion. अब जब लोग travel करते हैं, voyage के लिए जाते हैं, discoveries होती हैं नई नई lands की, तो एक expansion होता है empire का. ठीक है, उसी के साथ साथ ट्रेड भी डेवलप होता है. तो एक्सपेंडिंग ट्रेड ब्रॉट ह्यूज अमाउंट ऑफ बुलियन टू
एशिया टू पे फॉर गुड्स प्रोक्योर्ड फ्रॉम इंडिया. सो पीरियड ऑफ 17th सेंचुरी वॉज ऑल्सो मार्क बाय रिमार्केबल स्टेबिलिटी इन द अवेलेबिलिटी ऑफ मेटल करेंसी, पर्टिकुलरली सिल्वर रुपए इन इंडिया. अब यहाँ पे एक इंड्यूस हो गई नई चीज़ की सिल्वर कॉइन्स, सिल्वर रुपए यूज़ होने लगी पर्टिकुलरली इंडिया में और साथ ही साथ और भी पार्ट्स में. तो दिस फैसिलिटेटेड एक्सपेंशन ऑफ मिंटिंग ऑफ कॉइन. ये कि इस चीज़ को किस मतलब किससे फैसिलिटेट हुई, कॉइन्स की मिंटिंग से और सर्कुलेशन से मनी के इकॉनमी में. पहले की जो इकॉनमी थी वो यूजुअली ज़्यादातर बार्टर सिस्टम में चलती थी. फिर कॉइन्स का इंडक्शन हुआ. अब यहाँ पे सिल्वर कॉइन्स की बात हुई है, सिल्वर कॉइन्स का कैसे इंडक्शन हुआ. तो इटालियन जो ट्रैवलर थे जोवानी कैरेरी, ही प्रोवाइड अ ग्राफिक अकाउंट अबाउट द वे सिल्वर ट्रैवल्ड अक्रॉस द ग्लोब टू रीच इंडिया. उन्होंने अकाउंट लिखा कि कैसे सिल्वर पूरे ग्लोब में ट्रैवल, ग्लोब में ट्रैवल मतलब पैसा नहीं जाता था, मतलब इकॉनमी का सर्कुलेशन इतना था, लेन देन ट्रेड चलता था कि फिर वो आखिरी में ट्रैवल्ड अक्रॉस द ग्लोब टू रीच इंडिया. इंडिया को रीच करने के लिए पूरे ग्लोब, थ्रू आउट द ग्लोब वो रीच ट्रैवल करता था. अब बात करें अगर तो एन ए अकबरी ऑफ अबुल फजल अलामी की, तो इट वॉज़ रिटन, एन ए अकबरी वॉज रिटन बाई अबुल फजल एट द ऑर्डर ऑफ एम्परर अकबर. इट वॉज़ कम्प्लीटेड इन 1598. ये बुक कब कम्प्लीट हुई, 1598 में अकाउंट था. और साथ ही साथ द 42nd रीनल ईयर ऑफ एम्परर आफ्टर हैविंग गॉन थ्रू 5 रिविजन्स. जो एन थी, एन अकबरी, ये पार्ट थी एक लार्जर प्रोजेक्ट का हिस्ट्री के, राइटिंग कमीशन बाई अकबर. एंड दिस हिस्ट्री नोन एज अकबरनामा, और इस हिस्ट्री को अकबरनामा भी कहते हैं. कंप्राइज थ्री बुक्स कंपाइल है. तो जो फर्स्ट की टू बुक्स हैं दे प्रोवाइड अ हिस्टोरिकल नैरेटिव, ओके. और एनी अकबरी की जो थर्ड बुक है वो ऑर्गेनाइज है एज अ कंपीडियम ऑफ इम्पीरियल रेगुलेशन एंड अ गजिटियर ऑफ द एम्पायर. एंड एनी अकबरी जो बुक है वो हमें डिटेल्ड अकाउंट देती है ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, कोर्ट के, एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, आर्मी के एडमिनिस्ट्रेशन और आर्मी के बारे में, और सोर्सेज के बारे में कि रेवेन्यू के सोर्स क्या थे, और फिजिकल लेआउट के बारे में. साथ ही साथ वो हमको जानकारी देती है प्रोविंसेस के बारे में ऑफ अकबर्स एम्पायर, एंड लिटरेरी, कल्चर, रिलीजियस ट्रेडिशन जो होते थे उस जमाने के लोगों के, वो सब के बारे में जानकारी देती है. ये इस चीज़ के बारे में जानकारी देती है कि कैसे वो जो उनका किंगडम था, कैसी गवर्नमेंट थी अकबर की, और कैसा एलैबोरेट डिस्क्रिप्शन देती है वेरियस प्रोविंसेस या सूबाज के बारे में भी. अब बात करते हैं द कंपाइलेशन ऑफ इन्फो फ्रॉम द एम्परर अबाउट वेरी डाइवर्स कस्टम्स. सो जिस जो एन अकबरी है इज़ अ व्यू ऑफ रीजन्स फ्रॉम सेंटर, अ व्यू ऑफ सोसाइटी फ्रॉम इट्स एपेक्स. सेंटर से किसका व्यू थी, रीजन का, और सोसाइटी का व्यू कैसी थी, एपेक्स से, फ्रॉम इट्स एपेक्स, ऊपर से, टॉप से. तो इट वॉज मेड अप ऑफ 5 बुक्स. ये एन अकबरी जो है 5 बुक्स बनी है. मंजिल, आबादी जो है, इम्पीरियल क्या बताता है, इम्पीरियल हाउस होल्ड एंड इट्स मेंटेनेंस के बारे में. सिपाह आबादी बताता है मिलिट्री एंड सिविल एडमिनिस्ट्रेशन एंड एस्टेब्लिशमेंट ऑफ सर्वेंट्स के बारे में. मुल्क आबादी बताता है फिस्कल साइट ऑफ एम्पायर एंड प्रोवाइड रिच क्वान्टिटेटिव इन्फो ऑन रेवेन्यू रेट्स, और फॉलोड बाई दी अकाउंट ऑफ 12 प्रोविंसेस. इट इंक्लूड्स, ये इसमें क्या क्या चीज़ें और एक्स्ट्रा हैं इसके अलावा, रेवेन्यू रेट्स और इन सब चीज़ों के अलावा, जोग्राफिकल, टोपोग्राफिकल, इकोनॉमिक प्रॉफिट्स के बारे में ऑफ द सूबास, एंड उनकी एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, उनके फिजिकल डिविजन्स के बारे में, टोटल कैसे एरिया मेजर होता है, टोटल मेजर्ड एरिया के बारे में, और रेवेन्यूज़ यानी जमा जो रहता है एक्सेस रेवेन्यू उसके बारे में. एन ए हमको किस बारे में जानकारी देती है, गिव्स इन्फो अबाउट द सरकार बिलो सूबास इन द फॉर्म ऑफ टेबल, एट कॉलम्स के फॉर्म में. तो पहला है पारंगत, परगनत, महल, दूसरा किला, तीसरा अराजी एंड ज़मीन ई पैमुला, जो मेजर्ड लैंड होती थी वो, ठीक है, नकदी, रेवेन्यू, एसेस्ड इन कैश, और सियोरघाल, ग्रांट ऑफ रेवेन्यूज इन चैरिटी. जमींदार कॉलम 7th-8th कंटेन डिटेल्ड ऑफ कास्ट एंड जमींदार एंड देयर ट्रूप्स इंक्लूडिंग देयर हाउस, हॉर्समैन, फुट सोल्जर्स एंड एलिफेंट. इन सब चीज़ों के बारे में जो है ये बुक्स हमको बताती थी. इनमें हर एक बुक के अलग अलग टॉपिक्स लिखे हुए हैं कि किस बुक में क्या बताती थी. फोर्थ और जो फिफ्थ बुक हैं वो डील करती हैं रिलीजन, लिटरेरी और कल्चर ट्रेडिशन से इंडिया के, एंड कलेक्शन ऑफ अकबर्स ऑस्पिशियस सेइंग, जो अकबर के ऑस्पिशियस सेइंग्स थे उनके बारे में ये कलेक्शन है इन बुक्स में, फोर्थ और फिफ्थ बुक में. जो मैन्युस्क्रिप्ट है उन्हें रिवाइज किया गया 5 times बाय ऑथर, जो सजेस्ट करता है एक हाई डिग्री ऑफ कॉशन ऑन द पार्ट ऑफ अबुल फजल एंड अ सर्च ऑफ ऑथेनिसिटी. एन अकबरी जो है वो गिव
इट गिव्स इन्फो अबाउट द सरकार बिलो द सूबाज एंड उसके कुछ लिमिटेशन भी थी. अभी हमने तो उसकी क्वालिटीज़ पढ़ी क्या क्या थी, लेकिन उसके कुछ लिमिटेशन थे. क्या उसमें न्यूमरस एरर थे कहीं कहीं, ठीक है. और डाटा वॉज नॉट कलेक्टेड यूनिफॉर्मली फ्रॉम ऑल प्रोविंसेस. हर एक प्रोविंस से यूनिफॉर्मली डाटा जो है प्रोसेस नहीं किया गया. डिटेल्ड लिस्ट ऑफ प्राइस एंड वेजेस mainly derived from the data pertaining to areas in and around the imperial capital of Agra and is therefore a of limited relevance for the rest of the country. तो इसी के साथ साथ अभी हम ये चैप्टर कंप्लीट नहीं करेंगे, मतलब कि मुझे और भी कुछ आपको बताना है इसके बारे में. तो इसमें ये है कि जो ये लिमिटेशंस थे, इनके अलावा जो एन ए अकबरी है एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी डॉक्यूमेंट बना रहा उस समय का, ठीक है. उसमें बहुत सारी फैसिनेटिंग ग्लिम्स भी मिलती हैं हमें उसके स्ट्रक्चर में, उसके ऑर्गेनाइजेशन में जो मुगल एम्पायर का था, ठीक है. और वो हमें देता है एक क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन अब लोगों के बारे में. अबुल फजल ने बहुत एक अच्छा मेजर ब्रेक, बहुत ही अच्छा चीज़ अचीव किया अपने लाइफ में ऐसे लिख के, ठीक है. इसमें बहुत सारे ट्रेडिशंस हैं मिडिवल क्रोनसिलर्स के बारे में, ठीक है. इस समय बहुत सारे क्रोनसिलर्स जो हैं लिखे जाने लगे, क्योंकि वो एक क्रोनोलॉजी के तौर पे बताते थे कि पहले कौन सा राजा आया, फिर उसने क्या किया दूसरे राजा के बारे में. तो ये क्रॉनिकल के फॉर्म में हमेशा प्रिवेल करता रहा, ठीक है. तो इसी तरीके से एन अकबरी जो बुक है वो बहुत फेमस बुक थी, उनके बारे में हमें बुक से भी पढ़ने को मिलेगा. मेरा कहने का मतलब ये है कि मेरे पढ़ाने के बाद आप एक बार ज़रूर एनसीईआरटी पढ़ें, क्योंकि ज़रूरी नहीं होता कि आपने जो वीडियो देख लिया तो आपका वो टॉपिक कंप्लीट हो गया. अगर आपको कोई ऐसा कहता है कि आप वीडियो पर देख लीजिए उसके बाद आपका टॉपिक कंप्लीट हो गया है, तो आप ऐसे लुभावने वर्ड पर बिल्कुल मत आइए और आप एक बार वीडियो देखने के बाद ज़रूर पढ़ें, ठीक है. तो इसी के साथ हम ये चैप्टर ख़त्म करते हैं. थैंक्स फॉर वॉचिंग. प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल वन अकेडमी फॉर एंड ऑल्सो हिट द बेल आइकन फॉर मोर अपडेट्स. एंड वी आर हियर टू एम्पावर, इन्वॉल्व एंड एनकरेज यू. थैंक यू सो मच. Have a nice day.